بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. پروگرام گیسٹ ان ٹاؤن کے ساتھ قیصر بخاری آپ کی خدمت میں حاضر ہے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ہدایت ٹی وی کا یہ تو امتیاز ہے کہ جب بھی کوئی ہمارا مہمان باہر سے تشریف لاتا ہے تو ہم ان کا ایک انٹرویو کرتے ہیں جس کا نام ہوتا ہے گیسٹ ان ٹاؤن. تو آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ساتھ ہمارے برادر ساجد حسین عوان صاحب تشریف رکھتے ہیں. آپ اطالیہ سے تشریف لائے ہیں اور سب سے جو مین ہمارا ان کا ایک جو تعلق ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پہ ہدایت ٹی وی کے آپ نمائندے ہیں اطالیہ میں. تو وہاں جتنی بھی ہدایت ٹی وی کے متعلق معاملات ہوتے ہیں تو وہ آپ اس کو وہاں ڈیل کرتے ہیں. تو میں اپنے ساجد بھائی آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں یہاں مانچسٹر میں اور ہمارے ہدایت ٹی وی کے اسٹوڈیو میں کہ آپ نے مہربانی کی اپنا قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر تشریف لائے. تو ناظرین جیسے کہ نام سے تو آپ کو معلوم ہو گیا کہ آپ کا پورا نام ہے ساجد حسین عوان اور المعروف شہزاد کے نام سے آپ زیادہ جانے پہچانے جاتے ہیں. تو مختصر یہ ہے کہ ضلع گوجرانوالہ میں آپ پیدائش آپ کی وہاں سے ہے اور بنیادی تعلیم بھی وہیں پہ حاصل کی اور اس کے بعد وہیں پہ ہی کیونکہ آپ کا خاندان جو ہے وہ زرعی معاملات کے ساتھ منسلک ہے تو آپ نے زراعت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پولٹری فارم کا وہاں پہ جو بزنس ہے اس میں بھی آپ نے دلچسپی اپنی جو ہے وہ وہاں پہ رکھی اور اس کے بعد 2002 میں آپ اطالیہ تشریف لے آئے اور یہاں پہ مارکیٹنگ کی ایک کمپنی آپ نے بنائی جس میں آپ مختلف شعبوں میں جو ہے وہ کام کرتے ہیں. تو مزید جو اپنا تعارف اور جو باقی چیزیں ہیں وہ ساجد بھائی خود آپ کو انشاءاللہ جو ہے وہ بتائیں گے. جی بہت شکریہ سید تقیر بخاری صاحب. میں سب سے پہلے ہدایت ٹی وی کا اور ہدایت ٹی وی کی پوری ٹیم کا اور خصوصاً جناب مولانا عدیل صاحب اور جو ہے ہمارے بزرگ ہیں جناب میجر جوید صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع فراہم کیا. بیسکلی جو ہے الحمدللہ آپ نے جیسا کہ بتایا کہ ضلع گوجرانوالہ میں ہماری پیدائش ہوئی. ہمارا گاؤں ہے بینکا چیما جو کہ ماشاء اللہ ضلع میں جو ہے ایک وسیع گاؤں ہے جس کا ایک نام ہے ہارسیس سے. یہ ڈسکے کے نزدیک ہے؟ نہیں یہ بالکل جو ہے نا گوجرانوالہ سے آپ جب جاتے ہیں وزیر آباد کی طرف تو راستے میں گکھڑ منڈی شہر آتا ہے اور وہاں پہ احمد نگر روڈ جہاں پہ جو ہے یہ گاؤں ہے. تو ہمارے علاقے میں اس لیے جو ہمارے گاؤں کے اس لیے بھی نام ہے کیونکہ ماشاءاللہ ہمارے گاؤں کے جو ہے تقریباً ہر گھر کا جو فرد ہے وہ کہیں نہ کہیں باہر ہے. وہ عرب ممالک ہو یورپ ہو یا کہ امریکہ آسٹریلیا جہاں بھی ہے آپ کو ہر جگہ پہ جو ہے ہمارے جو ہے وہ گاؤں کا کوئی نہ کوئی جو ہے وہ لڑکا ملے گا جو لوگ ہمیں جو ہے باہر آئے ہیں اپنا کام کرنے کے لیے. تو بیسکلی ہماری پیدائش وہاں کی ہے اور ہم وہاں ہی رہے ہیں جو وہاں سے ہی تعلیم حاصل کی. تو جب سکول کالج کو چھوڑا تو والد محترم کا جو ہے ہمارا جو زرعی کا کام تھا تو ہم نے ان کے ساتھ جو ہے اپنا ہاتھ بٹھانا شروع کیا ان کا. تو ایسا ایسا جب دیکھا کہ ہمارے اس وقت کے دور میں جو ہے وہ ایک پولٹری کا جو ہے کاروبار وہ بہت تیزی سے جو پھیل رہا تھا جی تو والد صاحب نے جو ہے اللہ پاک ان کو تندرستی دے حیات ہیں انہوں نے بھی ہمیں سے مشورہ کیا کہ کیوں نہ ہم بھی اس کام کو کریں. تو ہم نے تقریباً جو ہے 5 سے 6 سال جو ہے وہ پولٹری کا کام کیا اور بعد میں جو ہے پولٹری کے بھی جو کچھ حالات جو ہیں وہ اسی طرح ڈاؤن ہوتے گئے. تو جب دیکھا کہ یہ بھی کاروبار جو ابھی ٹھیک نہیں ہے صحیح نہیں جا رہا
तो जो एक माइंड सेट होता है बाहर का, यूरोप का या दूसरे ममालक का, कि वहाँ पर जो है अच्छी तनख्वाहें हैं, एक अच्छा रोज़गार है जिससे आपकी और आपकी फैमिली की जो है वो ज़िंदगी तब्दील हो सकती है। तो हमारे पहले भी हमसे हमारे कज़न थे जो कुछ जर्मन में और कुछ इटली में भी मौजूद थे, तो हमने भी जो है बस उसी तवस्सुल से सोचा कि क्यों ना हम भी बाहर जाएं, ताकि अपना और अपने वालदैन का, अपने आने वाली नस्लों का, अपने बच्चों का जो है एक बेहतर मुस्तकबल के लिए जो है हम 2002 में जो है वो इटली आ गए। साजिद भाई, ये पोल्ट्री फार्म के हवाले से, क्योंकि मैं जब लाहौर में था तो मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात होती थी, जी तो कुछ तो बहुत मुतमइन थे कि हमारा काम बहुत अच्छा है, और कुछ जो है वो कहते थे हमें नुकसान हो जाता है। तो ये कोई इसमें बहुत ज़्यादा ऊंच नीच होती है? जी जो ऐसा कि हमें इस कारोबार में हम थे, ये है इसी तरह ही, क्योंकि अगर आपने एक जो है ना फ्लाग डाला हुआ है चूज़ों का, मिसाल के तौर पे आपने 10,000 20,000 का फ्लाग डाला हुआ है, जी तो जब वो ऐसा ऐसा बड़ा होता है तो देख जब वो बिल्कुल तैयार हो जाता है इस काबल के आप उसको मंडी में फरोख्त कर सकें, जी उस वक्त ये देखना होता है कि आपको जो मंडी का रेट है वो क्या लग रहा है। जी अक्सर ये होता है कि जैसे कि हर जगह पे हर बड़े कारोबार में जो है एक माफिया बैठी होती है, वो ही निकालते हैं तो वो कि जब देखते हैं कि अब उनका जो है ना ये जो पोल्ट्री का काम है वो बिल्कुल तैयार नहीं है ये कारोबार, तो उसको जो है ना वो डाउन कर देते हैं, बहुत नीचे कर ताकि जो देते हैं। दूसरे लोग, आम लोग हैं, छोटे कारोबारी जो लोग हैं जो इसमें मुलव्वस हैं, वो इससे डूब जाएं और ये काम ख़त्म कर दें, जी फ़क़त ये काम जो है उन्हीं के हाथों में रह जाए। तो इस वजह से जो है जब आपको शायद इसमें नुकसान हो तो इस वजह से भी होता है पहले नंबर पे, दूसरी ये भी वजह होती है कि जैसे कि 40 से 45 दिन जो है वो एक चूज़ा लेता है तैयार होने खुराक में, जो है खुराक खाता है, खुदा ना खास्ता अगर कुछ ऐसी हो जाए काम के आप उसको 30 दिन तक आपने उसकी परवरिश की, खुराक डाली, ज्यादा खर्चा खा लिया किया, वो तो फिर तो ज़्यादा खाने के साथ साथ ये ना हो कि आपको कुछ ऐसी बीमारी आ जाए उसको चूज़े को, वो बीमारी इसी तरह है कि अल्लाह माफ़ करे, जैसा कि आप इन दिनों में देख रहे हैं कि एक वायरस है चाइना में, हम दुआ गो हैं कि अल्लाह उस मुसीबत से उनको निकाले, क्योंकि इंसानी जानें जो हैं उनका ज़ाया हो रहा है। वो चूज़ों की बीमारी भी ऐसी होती है कि जब एक चूज़े को लगी है ना तो वो ऐसे फैल जाती है, फिर चूज़े बिल्कुल क्लोज होते हैं, वो मुर्गियाँ जो होती हैं वो एक शेड में होती हैं, बंद होती हैं, वो वायरस जो है ना वो उसकी जो है तबाही मचा देता है, इसकी वजह से भी आपको बहुत सारे बहुत बड़े नुकसान का सामना करना पड़ जाता है। तो जब आप देखें कि जो जो माफिया होती है, जो बड़े कारोबारी लोग होते हैं, जो वो देखते हैं कि हमारी जो उन्होंने चूज़ा डाला हुआ वो तैयार हो गया है, उस वक्त वो जो मंडी का रेट है वो बिल्कुल हाई कर देते हैं ताकि उनको ज़्यादा प्रॉफिट हो। अगर तो आप भी उन दिनों में आपके भी जो तैयार है हो तैयार हो गया माल, तो फिर आप वेल एंड गुड, आप जो आप किसी बीमारी से आपको चूज़ों को नहीं नुकसान हुआ तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी हो जाता है। या इसी तरह इसलिए के लोग या कहते हैं ये बहुत ज्यादा जी जी जब हमें देखें कभी या तो बहुत ज़्यादा नुकसान है ना। या बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है, ये काम एक ऐसा है, तो इसलिए अच्छा था साजिद भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। इसी से मुतलका मेरे जहन में एक सवाल था कि जो दूसरा बकरे का गोश्त है हमारे हाँ पाकिस्तान में, जी उसकी फर्ज की या कीमत है 100 रुपया, जी तो उसमें इतनी ज़्यादा अप डाउन नहीं होता, वो ही कीमत रहती है उसकी, जी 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 तो उससे फिर जो पीछे फार्मिंग करते हैं तो वो फिर ठीक फायदे में रहते हैं, क्योंकि कीमत उसकी इतनी ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं हाँ, है। ये बिल्कुल बात दुरुस्त है, और इसमें ये भी है ना, वो जैसे मैंने पहले बताया कि पोल्ट्री में बीमारी का बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, तो जब बीमारी एक आ जाती है ना तो वो समझे कि आपके आपने 10,000 20,000 चूज़ा डाला हुआ है तो उसको शायद ख़त्म कर दे। अब मैं अरे तो ये अपने हाथों से तकरीबन उस वक्त जो हमारी जो ट्रालियाँ होती थी जब ये ऐसी बीमारी होती थी, तो हमारे ये मशहूर होता था हमारे इलाके में, क्योंकि बहुत ज़्यादा पोल्ट्री फार्म हो गए थे, देखते देखते बहुत ज़्यादा हो गए, बीमारियाँ फैल गई, तो
ऐसा होता था कि हमारे जब उनको हम कहीं फेंकते थे, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में ऐसी जगह तो है नहीं हाँ जैसा उसको ऐसी जगह पे फेंक दे, मुतलफ किया जाए। जब कोई खेत खाली होते थे वहाँ पे फेंकते थे, तो ऐसा भी वक्त होता था कि उनको जो है ना वो जो दूसरे जानवर जो उनको खाते थे वो भी छोड़ देते थे, क्योंकि खा खा हो इतना के जाता था बीमारी की वजह से, तो इसलिए इसमें ज़्यादा फ़ायदा और नुकसान के ज़्यादा चांस होते हैं। मगर जो दूसरी चीज़ें हैं, एनिमल्स हैं, काउज हैं, जी ये बकरे हैं, उसमें इतना इसमें जो है ना बीमारियों का भी इतना खदशा नहीं होता, और ज़्यादातर जो है ये जो है जो ज़िम्मेदार लोग होते हैं उन्होंने अपने डेरों पे जो रखा होता है इनको पाला होता है, और कसाई वहाँ से भी ले लेते हैं या जिन्होंने फार्म बनाए होते हैं, इसलिए। मैं पिछले दिनों एक डॉक्यूमेंट्री देख रहा था इसी मौजू पे पाकिस्तान से, कि अब जो लोग जदीद फार्मिंग करते हैं उसमें वो हॉल भी टेम्परेचर कंट्रोल होता है, जी, उनके जो खाने का सिस्टम है उनको देने का बिल्कुल वो भी ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक है, जी, तो बिल्कुल उसमें वो कह रहे थे कि बहुत कम चांसेस रह गए हैं वो बीमारी बीमारी के, के जो है, अगर बिल्कुल आप जदीद तरीके से जी, फार्मिंग करते हैं इसकी तो बिल्कुल चांस बहुत कम उसमें। ये बिल्कुल अभी बात दुरुस्त है, क्योंकि अभी जब चक्कर लगता है पाकिस्तान में, तो कोई दोस्त हमारे जो हैं जो पोल्ट्री का काम कर रहे हैं, रिश्तेदार भी हमारे हैं, उन्होंने उसको अभी जदीद थोड़ा तरीके से थोड़ा जो है किया ना अपने मेंटेन किया हुआ है, जिसकी वजह से ये बीमारी का बहुत ज़्यादा खर्चा जो है वो कम है, उस तो हिसाब से नहीं है। मगर जब हम थे वो 2014-15 की बात है, तो तब एक जैसे आप समझ लें कि एक नॉर्मल फार्म को आपने बनाया, उसमें आपने चूज़े डाल दिए, तो अभी जदीद टेक्नोलॉजी है, बिल्कुल फार्म बंद रहते हाँ हैं, एयर टेम्परेचर का कंट्रोल। जो उस वक्त हाँ उतना अंदाज़ा नहीं होता था जब सर्दी होती थी, कि आपने एक छोटे चूज़े को कितना टेम्परेचर दे दिया है तो कितना उसको चाहिए, मगर अब ये ऑटोमेटिक जो सिस्टम है वो जितना चाहिए वो उसको उतना ही जो है ना जो टेम्परेचर मिलेगा, या उतना ही खुराक मिलेगी, उतना ही ठीक पानी मिलेगा जो है ना, एक तो चीज़ ज़ाया भी नहीं होती और दूसरा चीज़ कंट्रोल भी रहती है। ठीक और दूसरा इसमें ये है कि अगर गवर्नमेंट खुद इसमें ज़रा इंटरेस्ट ले इसकी कीमत के बारे में, कि जी भी जी कीमत इसकी जो है वो एक मरकजी जगह से इसकी कीमत निकाली जाएगी, ना कि माफिया के हाथों से, तो फिर भी मैं फिर भी समझता अजय हूँ। आपका साथ, ये देखें ये हर हर शोबे में है। अभी देखें ये जो चीनी आटे का बुहरान जा रहा है मुल्क में, इसकी भी वजह सबको पता है कि ये ऊपर बड़ी बैठी माफिया लोग हैं जो कमाने के चक्कर में हैं, पहले शार्ट करते हैं, फिर मार्केट में जो है वो फेंकते हैं हर चीज़ को, और रेट जो है उसको बढ़ा देते हैं। तो ये तो चाहिए हुकूमत को कि जो नीचे वाला तबका कारोबारी होता है उसको भी साथ ले कर चले, ताकि वो बिल्कुल दब ना जाए। जैसे कि पोल्ट्री का काम जो है ये बहुत ज़्यादा जो बड़े सियासतदान हैं, क्योंकि मुझे मेरा सियासत से कोई तलक नहीं है, मगर इसलिए मैं नाम भी नहीं लेना चाह रहा, क्योंकि किसी के ख़िलाफ़ ना बात हो, मुझे इसी से कोई गरज नहीं, मगर जो बड़े सियासतदान हैं उनके जो हैं इस मरी वाली साइड पे या इधर ऊपर चले जाएँ, तो बहुत बड़े फार्म हैं इनके ना, तो ये समझे एक माफिया है। जब उन्होंने देखना है कि हमारी ये जो है हमने जो चूज़ा डाला हुआ है जब ये तैयार है, तो उस वक्त मार्केट उनके हाथ में है, उन्होंने मार्केट को बिल्कुल जो है ना ऊपर ले जाना है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है बिल्कुल मुनाफा कमा सकें। साजिद भाई, मैं ये समझता हूँ कि अवाम का भी इसमें बहुत ज़्यादा जो है अमल दखल है। अभी आपने ज़िक्र किया चीनी का, आटे का, ठीक है। अब मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ, मैं वैसे खुद भी चीनी के बगैर चाय पीता हूँ, मैंने एक आदत बना ली है, अच्छी डेवलप कर बात, ली है। तो चीनी एक ऐसी चीज़ है कि इसके बगैर कोई ये नहीं कि आदमी खुदा ना खास्ता मर जाता है। मर जाता है अगर बिल्कुल लोग आपस में ये तहिया कर लें कि ठीक है जी हम चीनी नहीं इस्तेमाल करेंगे, बिल्कुल आप देखेंगे किस तरह ये कीमतें जो है। कम हो और ये जाएगी। एक वाकया हुआ है लाहौर में पिछले साल, वो जो होती नहीं अपना ये इतवार बाज़ार जो है, जी जी बिल्कुल रमज़ान का महीना था, पहला इतवार बाज़ार, उन्होंने फलों की कीमतें जैसे ज़्यादा होता बढ़ा है, दी, बिल्कुल तो वहाँ एक यूनियन बनी हुई थी वो उसको उस सोसाइटी की ना जो नज़दीक की थी उस इतवार बाज़ार की, उन्होंने मीटिंग की कि जी हम ये फल नहीं खरीदेंगे। वो बिल्कुल जनाब दूसरे तीसरे दिन जो है ना कीमतें आधी काम हो गए, कम हो गई। तो बिल्कुल अगर अवाम भी थोड़ा सा सबर कर इसमें ले। हाँ अपना दिलचस्पी भी ले, जी और चीनी के बगैर आदमी जिंदा रह सकता रह है, सकता है, इतनी कोई बात कोई ऐसा नहीं है कि देखे ना अभी चीनी, हाँ जैसे आटे का है कि आप
वो एक घर की ज़रूरत है। बिल्कुल। तो इस तरह अगर ये कीमतें ज़्यादा हुई थी तो आवाम आपस में ये तहिया कर रहे थे कि ठीक है ये हमने एक हफ्ता जो है उन्हें इस्तेमाल कर रहे। नहीं अभी देखना, ये जैसे सोशल मीडिया पे भी एक कंपेन चल रही है, बजाय आप जो हैं वो बड़े 15 से 20 सरमायाकारों को अपना पैसा दें चीनी खरीदने की सूरत में, उससे बेहतर है कि आप कितने 50 लाख से ज़्यादा जो किसान जो गन्ना काश करते हैं जो ये गुड़ बनाते हैं, तो आप उससे बेहतर है कि 15 रुपये किलो या 20 रुपये किलो गुड़ लेके इस्तेमाल कर लें, ताकि बजाय इसके कि वो आपका जो आप प्रॉफिट दे रहे हैं उन बड़े सरमायाकारों को जो माफिया है उनकी जेब में जाए, उन किसानों की जेब में जाए जो मेहनत करते हैं, जिनकी जो असल मेहनत होती है जिसको दी नहीं जाती। तो ये चीज हमें भी सोचनी चाहिए, देखनी चाहिए। और उसने वही काम करना है जो चीनी का है। बिल्कुल। अगर आप चाय में थोड़ा सा डाल दें या जहाँ जहाँ मीठे की जरूरत है, बिल्कुल, आप चीनी की बजाय आप वो गोई जो डाल दें, तो काम तो उसका वही है। बिल्कुल। तो ये है कि अब हमें भी इसमें आवाम को भी चाहिए थोड़ा सा सब्र कर ले। हाँ। अच्छा, एक चीज जैसे गुजारा हो सकता है। हम इन मुल्कों में रहते हैं, आप भी हम भी, तो यहाँ पे आपने देखा है कि कोई गवर्नमेंट की तरफ से कोई फिक्स नहीं होती। यहाँ कहते हैं हेल्थी कंपटीशन, कि भी आपस में आप एक आपस में इनका कंपटीशन कर लें। बिल्कुल। ये नहीं कि चंद हाथों में आप चीज़ों को दे दें, ऐसे नहीं है। वहाँ ये मसला है कि चंद हाथों में आपने दी हुई हैं, वो आपस में मिल जाते हैं, वो आपस में मिल के तो वो बता। यहाँ पे तो आप देखते हैं कि हमारे भी इटली में भी होता है और यकीनन यहाँ भी है कि अब बता जो मार्केट होती है उनका आपस में जो है ना कम्युनिकेशन होता है। हाँ। कि वो चीज़ें कम कीमत पे दें ताकि ज़्यादा से लोग उनकी तरफ आ जाए। हमारा काम भी यही है क्योंकि हम मार्केटों की पब्लिसिटी करते हैं, तो उसमें ऐसी ऐसी चीज़ें देखी हैं कि जो मिसाल के तौर पर अक्सर जो है ना वो 50% आप पे लगा देते हैं ताकि हमारी ज़्यादा चीज़ बिके और हमारे पास ज़्यादा हो, इस बजाय एक हुकूमत इसमें मुलव्वस हो, वो आपस में जो है ना इसको मेंटेन रखते हैं। बिल्कुल सही कहा है। आज ही सुबह मुझे इत्तेफाक, वैसे तो दूध लेता रहता हूँ, अब आप देखें कि 3 लीटर की बोतल जो है आपके यहाँ भी यहाँ भी 1 पाउंड की। बिल्कुल। मेरा मतलब कि 3 लीटर दूध जो है वो भी खालस दूध। बिल्कुल है जी, इस तरह। तो ये है कि हम मैं अक्सर दोस्तों से भी बात होती है और माँ से भी मेरी इस पर होती है कि हम माशरा साजी नहीं कर सके, हम एक अच्छा इस्लामी माशरा जो है ना वो नहीं बना सके। बिल्कुल। आप 55 इस्लामी मुल्क हैं, वहाँ आप देख रहे क्या सूरत आ गए। तो अब थोड़ा सा ये आते हैं कि आप जब इतालिया तशरीफ़ लाए 2002 में, तो वहाँ फिर क्या आपकी मसरूफियात हुई, और ख़ास तौर पे आपका बहुत इसमें अहम किरदार है कि जाफरिया वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के तहत आपने इदारा जो है वो खरीदा बनाया, और तकरीबन 5 साल तक उसकी सदारत भी आपके पास थी। तो पहले तो ये बताएं कि वहाँ आने के बाद आपने कौन सा शोबा जो है वो पसंद किया कि इस शोबे में मुझे काम करना है। जी बिल्कुल। बेसिकली तो जब हम इटली आए तो बहुत सारे हमने जो काम किए जो हमें मिला एज ए जैसे मजदूरी जिसको हम कहते हैं, जो भी काम मिला अपनी कामयाबी की सीढ़ी जो है वो तय करने के लिए हमने बिल्कुल हमने उससे मुंह नहीं मोड़ा, ये सब जानते हैं। अभी भी इस बात मतलब अल्हम्दुलिल्लाह जो हमें काम मिले हम उसको करते हैं, मगर शुरू में सारे काम हमने किए जो है ना, जैसा कि ये घरों के क्लीन वगैरह धोने की एक फैक्ट्री थी ईरानी की, उसमें भी हमने काम शुरू किया, बेसिकली हम वहाँ से काम शुरू किया, और उसके बाद ये कार वाश का काम जो होता है वो भी किया, जो जो हमें मजदूरी मिलती है किसी मिस्त्री के साथ जो है ना वो काम के लिए कंस्ट्रक्शन का काम के लिए जाना कि ज़रूरत पड़ी किसी को, तो हमने उससे पीछे मुंह नहीं मोड़ा कि नहीं हमने ये नहीं करना, क्योंकि बेसिकली हम जिस मकसद के लिए आए थे चाहते थे कि वो मकसद हासिल करें, क्योंकि वो मकसद यही होता है कि आपको जो मिले आप करें, वो एक आपकी कामयाबी की सीढ़ी है। और अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह अल्लाह का शुक्र है, माँ बाप की लाख दुआएं हैं और खुदा उनका साया हमेशा हमारे सरों पर कायम रखे। तो आहिस्ता आहिस्ता फिर ये सिलसिला चलता गया, फैक्ट्री में काफ़ी देर काम किया, पहले शुरू में डॉक्यूमेंट्स के मसले की वजह से ये काम करने पड़ते हैं, फिर डॉक्यूमेंट्स क्लियर हुए तो अच्छा एक फैक्ट्री में भी जॉब मिल गई, वहाँ पर मैंने वेल्डिंग का काम जो है वो भी सीखा वहाँ से, और वहाँ पर ही वो काम किया।
तो उसके बाद जो है ना, फिर हमने एक सोचा इस तरह से, हमारे मेरे दूसरे माशाल्लाह वहाँ पे 5 भाई हैं, अच्छा, तो सब वहीं पे हाँ हैं, जी 7 भाई जबरदस्त। हैं हम माशाल्लाह। तो 2 पाकिस्तान में हैं, जो वो एक जाकर है और एक साथ उसके सोजी है, मौला का जिक्र करते हैं। तो जब वो आजकल दूसरे के जाकरों की तो बात होती है कि जो फीस के बगैर जो है वो कदम भी नहीं उठाते, नहीं, उनको ये बात हाँ समझाई तो है कि देखें, ये मौला का ये काम जिक्र नहीं है, करना। जहाँ पे ऊँच नीच हो तो उसको कवर हाँ कर लिया हाँ करें। तो ठीक, माशाल्लाह ठीक और है, जो सवाब है भी उसी का है उसी का बिल्कुल। कि अगर आप ये जिक्र जो है खलूस के हाँ साथ करते हैं तो आपको सवाब मिलेगा, जी बिल्कुल अगर आप पैसों के लिए करते हैं तो बिल्कुल वो सवाब आपको उस तरह से फिर नहीं। जी बिल्कुल और दूसरा ये है कि थोड़ी सी बुनियादी तालीम भी होनी चाहिए, बिल्कुल ये नहीं बिल्कुल कि जिसकी आवाज़ अच्छी है और सुर अच्छा है तो उसको बिल्कुल, आप कहें चलो जी आप। ये भी एक, चलो एक मौजूद और तरफ हाँ चले जाना, ये भी हमारा आवाम का ही कसूर है, जैसे बिल्कुल, जैसे महंगाई में चीनी का दूसरी हमने कहा है इसी चीज़ तरह अवाम ये अगर जो भी है हमें सोचना सही कहा। चाहिए कि हाँ इस मिंबर के जो कौन लायक है कौन कौन नहीं है, लायक। बिल्कुल ठीक। तो उसके बाद हमने जो है वो एक आलिमेंट जो है ये खाने पीने की दुकान शुरू की, जनरल गो स्टोर जिसको जनरल कहते हैं, स्टोर जो है ना हमने बनाया, जिसमें गोश्त और ये सब चीज़ें थी। सब तो भाइयों ने मिल के। अच्छा एक ही भाई उस वक्त जो है हमारे वो आए थे अभी उस वक्त ना, तो फिर बाद में जो हमने उसके बाद जो है ना ये मार्केटिंग का ये पब्लिसिटी का काम शुरू किया, जो मार्केटों की पब्लिसिटी वगैरह का। तो माशाल्लाह दूसरे भाई भी फिर आ गए, दो हमसे छोटे 3 थे, तो उन्होंने भी फिर एक जगह जॉब शुरू की, ये जो नर्सरी का काम है इसको किसी एक फर्म के साथ शुरू किया। तीनों ने माशाल्लाह तीनों वहाँ पर ही काम लग गए। तो ऐसा ऐसा जब उन्होंने देखा कि ये काम वो पूरा सीख तरह से सीख चुके हैं जो है ना, ये हुनर अब उनके हाथ में है, तो हम वो एक कंपनी बनाई और वो जो है अपना उसको काम अपनी कंपनी पे शुरू कर दिया। बहुत तो अच्छा, माशाल्लाह बेसिकली उनका भी माशाल्लाह मतलब बहुत जिनको अच्छा ज़रूरत होती है गार्डन को ठीक करने गार्डन की वो वगैरह। आप हाँ से रब्ता करते हैं जी जी कि यहाँ फ्लावर लगा दें, जी जी ये बिल्कुल कटिंग कर दें बिल्कुल घास की इस तरह से। बिल्कुल। ठीक, तो अभी अभी बस ये 2 माह से हमने जो है वो एक जो है ट्रैवल एलिया ट्रैवल के नाम से एक ट्रैवल एजेंसी का काम शुरू किया, जिसमें मनी ट्रांसफ़र का भी काम है, बहुत अच्छा, एसेसरी जो है मोबाइल वो शॉप है और दीगर जो छोटे मोटे काम है। बिल्कुल तो हमने चाहा चलो उसके साथ साथ जो है एक इसको भी ऑर्गेनाइज़ करें ठीक। ताकि जो है मजीद कारोबार की लाइन में आगे जा क्योंकि सकें। साजिद भाई आपने भी देखा है कि इन मुल्कों में ना काम करने के मौाक़े हैं, बिल्कुल अगर आप मेहनती हैं, आप बिल्कुल काम करना जानते हैं, बिल्कुल मेहनत करना जानते हैं, तो यहाँ आपका रास्ता नहीं रुकता, आप बिल्कुल निकल जाते हैं। यही बात है यहाँ पे बिल्कुल। मेहनती आदमी जो है ना वो मतलब अल्लाह उसकी ज़ात ये उसको। देखिए हमें चाहिए कि जैसे कि कुछ मुल्कों की कम्युनिटी जो है, जैसे चाइनी है या बांग्लादेश के लोग हैं, वो ज़्यादातर जो है वो अपने काम को तरजीह देते हैं, जी, बेशक छोटा मोटा हो अपना बिजनेस मगर है। अपना ही करते हैं। तो उससे जो है ना, मगर कारोबार में वैसे भी बरकत है, हदीस भी है, और ये जो है अपना कारोबार जो है उसमें बहुत ज़्यादा बरकतें होती हैं। तो हम तो हमेशा जो भी हमारे दोस्त होते हैं जो हमसे मशवरा करते हैं, हम उनको यही मशवरा देते हैं कि बेशक छोटा मोटा कर लें, आप जो है अपना कारोबार करें, इंशाल्लाह जो है इसमें खैर बरकत होगी। लेकिन इसमें एक साजिद भाई बात है कि जैसे आपने किया कि पहले आप आए, हालात को समझा, जॉब की नौकरी की, फिर स्टेप बाय स्टेप आप, कई ऐसे दोस्त आए हैं पाकिस्तान से कि आते ही उन्होंने बिजनेस वगैरह किया और वो कामयाब नहीं हो सके, क्योंकि पहले ये होता है कि यहाँ के माहौल को समझना कि बिल्कुल यहाँ सिस्टम है क्या, बिल्कुल। उसके देखो बाद जी आप कामयाब। बेसिकली मैं ये समझता हूँ, बेशक आप एक पाकिस्तान से आ जाएं, जितना भी पैसा वहाँ से लेकर आ जाएं यूरोप में, या मिसाल के तौर पे मैं इटली से ही जो है हर चीज़ वेंड अप करके यहाँ यूके में आ जाता हूँ, मगर ये मुझे नहीं सोचना चाहिए कि जो इटली में था वो वही ऐसे चलेगा यहाँ पे। सबसे पहला तो मसला होता है दूसरे मुल्क के वहाँ की लैंग्वेज को आपने जुबान समझना, का बड़ा अहम वहाँ हिस्सा के रहने सहने है। को आपने समझना, क्या तरीका कार है, बिल्कुल ये एक जो है ना सिस्टम होता है।
ये बिल्कुल सोचना नहीं चाहिए कि हम फौरन किसी मुल्क जाके अपना पैसा लगा दें, उससे आपको नुकसान भी हो बिल्कुल सकता है। बिल्कुल ऐसे ही क्योंकि अगर आप पहले समझेंगे कारोबार को, उसमें जाएंगे, कुछ काम करेंगे उस मुल्क की, जमा जैसे इटालियन है, इटालियन एक डिफरेंस लैंग्वेज है, क्योंकि वहाँ सबसे पे बड़ा मसला ये है मसला वहाँ ये है, पे मसला को कि आप इस मुल्क में आते हैं शायद कि आपकी पाकिस्तान में तालीम अच्छी हो ज़्यादा मुश्किल तो नहीं है। हाँ आपको इंग्लिश आती है तो क्या ज़्यादा मसला नहीं है, मगर इटली में ये भी है कि आपने पहले उसकी लैंग्वेज को जो है ना समझना है, फिर आपने जो कोई स्टेप उठाना है। तो ये बहुत ज़रूरी होता है कि फिर जब वहाँ किसी के भी मुल्क कवानीन में को, वहाँ के जाएं, निज़ाम को, सिस्टम बिल्कुल को क्या है, किसी भी मुल्क में इम्पैक्ट जाएं, उसमें जो है आप पहले जो है उसको समझें, परखें उसको, तब जाके जो अपना पैसा जो है ना वो लगाएं, ताकि आपको किसी नुकसान का सामना ना करना पड़े। बिल्कुल, क्योंकि आपका एक मजहबी रुझान तो शुरू से ही था जी ख़ानदानी तौर पे ही, तो आपको पता हम लोग जहाँ भी जाएंगे हमारा सबसे पहले ये होगा कि कोई हमारा सेंटर होना चाहिए जहाँ हम बिल्कुल नमाज़ बिल्कुल पढ़ सकें, हमारे बिल्कुल बच्चे कुरान पढ़ सकें, आज़ादारी की जो है महाफिल मजालिस ये हो सके। तो ये हमारी बहुत एक ख्वाहिश होती है, क्योंकि पाकिस्तान में तो हमें जगह जगह ये सहूलत मिल जाती है, बिल्कुल लेकिन यहाँ पे आके फिर हमें इसके लिए भी जो है वो काफ़ी तो करनी पड़ती है। तो बिल्कुल आपने जो है इसके लिए फिर जाफरिया वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के नाम से इदारा जो है वो बना के, तो फिर एक जगह भी आपने उसके लिए जी खरीदी, जी इसकी तफसील अल्हम्दुलिल्लाह ज़रा बताएंगे। जी, हम जब माशाल्लाह आए हैं यहाँ 2000 में, तो पहले तो 1-2 साल तक सही तरह हमें पता नहीं चला कहाँ पर जो है ये मजालस वगैरह का इहतमाम होता है। जैसे देखना, कोई भी मोमन है जो मोहब्बत अहले बैत रखता है, उसको ये प्यास होती है कि किस जगह पे जो है आले मोहम्मद का जिक्र हो रहा है, सही बात, ताकि मैं उसमें शिरकत कर सकूँ। तो फिर 2002 के बाद जो है हमें पता चला कि हमारे जो है ना वस्त में जो हमारा ये ज़िला या मिलान, वहाँ पर जो है एक तंजीम थी, तंजीम है अलबत्ता, कि वो इसको ऑर्गेनाइज़ करती है मजालस वगैरह को सब कुछ। तो हमने जो है वहाँ फिर जैसे भी हमारे पास शुरू में गाड़ियाँ भी नहीं थी, सहूलियात भी नहीं थी, मगर जिनके पास गाड़ियाँ थीं, इन दोनों में जो हैं वो अलील हैं, मैं खुसूसन दुआ भी उनके लिए करूँगा सैयद हैदर अब्बास साहब से, के लिए कि हैदर शाह साहब अल्लाह उनको सेहत कामल अता इलाही फरमाए, आमीन। वो उनके पास माशाल्लाह ये जो हमारा बेसिकली भी कारोबार है वो उस वक्त वो कर रहे थे, अभी भी वो कर रहे हैं, मगर वो अलील हैं, तो इसलिए तो उन्होंने हमें अपने साथ लेके जाना, लेके भी आना, और जो है ये सारी ड्यूटी देनी, तो वहाँ पे महरम मजालस का इंतमाम होना। तो ऐसा ऐसा जब अभी देखा कि माशाल्लाह हम जहाँ से जाते तकरीबन 35-40 किलोमीटर का फासला था, तो ट्रेन बस का भी थोड़ी प्रॉब्लम टाइमिंग की होती थी, तकरीबन 1 घंटे का तो रास्ता बन जाता टाइमिंग की भी है। प्रॉब्लम ट्रेन बस का होता था, इसलिए गाड़ी पर जाना पड़ता था और वापस आना पड़ता था। तो जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, जैसे अभी माशाल्लाह 5 भाई हो गए, इसी तरह हमारी और फैमिली और मोमिनीन की दीगर फैमिली जो हैं वो हमारे इलाके में जो है वसी होती गई, तो लोगों की फैमिलीज आ गई, बच्चे हो गए, तो अब ये ज़्यादा प्रॉब्लम थी कि जो है इतनी उसी दूर सेंटर में जाना, वहाँ फिर पर आना, जाना, बच्चों ख़ासकर मुहर्रम की मजालस के लिए रात लेट वापस का आना, सुबह ये स्कूल भी चीज़ें है। बहुत सारी जो है ना थी वजूहत। तो हमने 2014 में जो है वो एक जो ना अहले इलाका की मीटिंग का जो है ना इंतज़ाम अपने किया, शहर में हाँ मैदान जी में ऑर्गेनाइज़ किया ललियानो में, मैदान बेसिकली मिलान से जो है ललियानो वो जो है उसका फासला आपको बताया 35-40 किलोमीटर है। जी तो हमने एक मीटिंग का ऑर्गेनाइज़ किया दोस्तों की मशावरत से, तो जिसमें तकरीबन मुझे गालबन याद है क्योंकि हमारा जो रजिस्टर्ड है पहले दिन का वो लिखा हुआ है, 38 से 40 मोमिनीन ने जो मेन थे उन्होंने शिरकत की। जी और जब ये हमने बात कही कि क्यों ना हम अब, क्योंकि इस इलाके में बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो एक तंजीम जो है यहाँ पर भी ऑर्गेनाइज़ करें जिसकी बुनियाद रखें, जी ताकि जो मकामी जो लोग नहीं जा सकते मुहर्रम की मजालस में या दीगर मजालस में, या क्योंकि नमाज़ जुमा है। हर किसी के पास गाड़ी तो नहीं है, तो वो उनके लिए भी ये सहूलत हो जाएगी। अगर कोई करीब होगा उसके पास अगर गाड़ी या कन्वेंस का मसला होगा, तो हम जाके भी ले आएंगे या छोड़ आएंगे, 100 दोस्त आते जाते उनको ले लेंगे,
तो तकरीबन जो है 38 से 39 जो थे वहाँ पर मौजूद मोमिनीन जो साहिब असियत थे या अहले इलाका और पुराने और कारोबारी शख्सियत जिनको मैं कहूँ को वहाँ पर मौजूद थे उस मीटिंग में, उन्होंने इसकी जो है ना इस पे हामी भरी। और एक दो मोमन थे जिन्होंने कहा कि अभी और इंतज़ार कर लें, उन्होंने इनकार ही नहीं थी उनकी, मगर उनको पता था इस चीज़ की अब ज़रूरत है यहाँ पर। तो हमने फिर उसकी फिर जब वो हमारी जो है वो हमें सपोर्ट हो गई इस चीज़ों की, सब मोमिनीन ने इस पर जो हामी भरी, तो हमने जो है एक अदारा कैम किया जो कि जाफरिया वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन लिलियानो और नवारा के नाम से रखा गया, क्योंकि हमारे जो बेसिकली दो शहर थे ना वो करीब थे और वो पहले जो हमारा मिलान उससे दूर थे मगर ये करीब थे। तो हमने ये जो है ना जाफरिया वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन लिलियानो नवारा के नाम से जो है दोनों इकट्ठे हो जाए, बिल्कुल हाँ जी, तंजीम का नाम रखा। तो बहुत असरार के बाद जो है सब मोमिनीन ने सब ने जब दोबारा मीटिंग हुई तो उन्होंने जो है ये जिम्मेदारी जो है अदारे की सदारत की वो मेरे कंधों पर डाल दी। तो बेसिकली मैं नहीं ये चाह रहा था कि इस जिम्मेदारी को कबूल करूं, मगर ये काम ऐसा था कि मिशन मोहम्मद वाले मोहम्मद है, इसमें ये तो कुछ सियासत का चक्कर तो है नहीं, इस बात का भी डर होता कि मैं क्यों इनकार, अगर मेरे जिम्मे ये जारी बात है कि ये मामला है एमएम मुसलमान इस्लाम के साथ, तो इससे आप इनकार ही करेंगे तो ये अच्छी बात नहीं है। तो हमने उस जिम्मेदारी को कबूल किया और माशाल्लाह एक तंजीम को जो है वो एक तंजीम की शक्ल दी जो है इसको हमने पूरे हमारे अरकान जाफरिया जो है मेंबर वो हमने उनको ओहदे दिए और माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन। उस वक्त जगह आपके पास नहीं थी? जगह नहीं थी, हमने हमारे छोटे भाई हैं भाई एजाज और फयाज जो है मुजम्मल, वो एक जगह पर रहते थे जहाँ पे उस घर में तो, और नीचे एक बहुत बड़ा कमरा था, हमने वहाँ पर जो है फौरन जो है ना जाफरिया के दफ्तर का इफ्तिताह किया 2014 में। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे हमने दफ्तर का इफ्तिताह किया और वहाँ पर जो है वो शब जुमा दिशिक साह जो है और नमाज जुमा शुरू हो गई, प्रोग्राम शुरू हो गया। हाँ जी, बाद में जो है हमारे पास हमारे एज ए ख़तीब जो है अभी भी मौजूद हैं जनाब मौलाना बरार नकवी साहब, वो आ गए तो माशाल्लाह बेहतर रेगुलर तरीके से जो है वो शब जुमा और नमाज जुमा की अदायगी जो है शुरू हो गई। उसी दफ्तर में एक कमरा था, हमने उसको पूरा जो है वो बैनर्स के साथ जो है ना एज ए दफ्तर की जो है ना शक्ल दे दी। तो ये सिलसिला चलता गया मगर अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत सआदत की बात है और हमें इस पर जो है कोई गरूर नहीं है, मगर ये खुशी इस बात की है कि एम एम मसूमिन सलाम ने जो है वो हमें इस काम के लिए चुना और तमाम तर हमारी जो टीम थी अराकिन जाफरिया ने मिलकर जो है, क्योंकि देखिए जब भी आप कहेंगे ना ये मैं, वो मैं जो है आपको मार देगी, आप फिर कुछ नहीं कर सकेंगे। तो ये तमाम तर जाफरिया के जो हमारे अराकिन थे अहले इलाका मोमिनीन थे, ये उनके अंदर एक जज्बा भी था जोश भी था, तो जिनकी ये सब जज्बे जोश को जो है खुदा की ज़ात ने देखा और हमने जो मेहनत की और हमने 3 साल में जो है अल्हम्दुलिल्लाह पहले ही तकरीबन 3 साल में उसका पहले 1-2 साल में हमने इसकी जो है वो तमाम तार जो बातें तय की कि इस सेंटर होना चाहिए इस हिसाब से होना चाहिए। तो फिर जब हमने हमारे जो अरकान जाफरिया थे उन्होंने ये बात कही कि जब हम पहले खुद घर से चलेंगे ना, क्योंकि जब अपनी जेब से कुछ देंगे तो फिर इंशाल्लाह मोमिनीन भी तावन करेंगे। तो जो हम तमाम तर अरकान जाफरिया थे जो मेंबर थे, उन्होंने फिर अपने अपनी तरफ से जितना हो सका माशाल्लाह बढ़ चढ़ कर जो है वो ऐलान किए जो है इसमें हिस्सा डाला। वो हमारे पास अब एक फिगर आ गई थी कि मिसाल के तौर हमने कि हमारे पास अब इतने आ गए हैं, हम इस जगह का किसी का बयाना दे सकते हैं, ये कर सकते हैं। तो फिर हमने जगह देखनी शुरू कर दी, मुख्तलिफ जगह देखी जो बहुत ज़्यादा महंगी भी थी। इस तरह करते करते जो है अल्हम्दुलिल्लाह फिर हमें जो है ये एक जगह जहाँ पर हमारी रहायश भी है और हमारे भाई भी रहते हैं और मोमिनीन भी रहते हैं, ये दोनों शहरों को जो है वो मिला भी रही थी, जहाँ पर हमारी जो एक बड़ा शहर है लिलियानो और दूसरी तरफ नवारा, ये दोनों को इस तरह बना दिया कि हम दोनों वहाँ पर जो हम नमाज अदा करें तो नमाज हमारी कसर नहीं होती। अच्छा। ये भी हमें बहुत बेनिफिट जी बिल्कुल ये बहुत बड़ा जो बेनिफिट था। तो वो जगह हमने देखी डिसाइड की,
तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसका जो है वो बयाना दे दिया। और ये जगह माशाल्लाह तकरीबन जो है वो 800 मीटर का जो है तकरीबन हाल, दफ्तर, वाशरूम वगैरह जो बने हुए हैं, और उसके जो है बाहर जो माशाल्लाह वसी तर पार्किंग भी है, तो उसका बयाना दे दिया माशाल्लाह। और कुछ ऐसा था कि क्योंकि इटली में कुछ क्राइसिस की वजह से काम के हालात भी बहुत डाउन थे, हम चाह रहे थे कि बेसिकली जो पहला प्रोसीजर है ना इसकी रजिस्ट्री का, वो हम इटली से ही करें, ताकि बाद में जब हम किसी यूरोप में या किसी ऐसी जगह पर जाएं चंदे के लिए, तो हमारे पास कुछ होना चाहिए कि हमने ये इमाम बारगाह की जगह ली है, मस्जिद की जगह ली है, इसके लिए हमें अब जो है ना ऊपर आप खुद कुछ लेके निकले तो जी बिल्कुल। तो माशाल्लाह वो मोमिनी ने बहुत ज़्यादा तावन किया, अहले इलाका ने, पूरी इटली के जो है तंजीमें उन्होंने भी तावन किया, तो हम जो है इस नतीजे पर पहुंचे कि हमने उसकी जो है माशाल्लाह वो बग़ैर किसी कर्ज के जो है इमाम बारगाह की जो रजिस्ट्री है वो हमारी जो तंजीम है रजिस्टर उसके नाम पर हो गई। तो अब इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारे जो छोटे प्रोग्राम यहाँ होते हैं वो दफ्तर वगैरह में होते हैं, ये अशर मुहर्रम जो पीछे गुजरा है वो हमने उसी जगह पर किया है, पुरानी जगह पे। हाँ जी, नहीं जो जगह जगह खरीदी है। अच्छा। मगर वो है ऐसे जैसे एक बिल्कुल खुला हाल है, उसमें एक लैटरिन की बहुत बड़ा प्रॉब्लम थी, ये जो है हीटिंग सिस्टम नहीं था, गर्म पानी नहीं था, मगर फिर भी जो है ना इतनी सर्दी नहीं थी, तो माशाल्लाह मोमिनी ने भी तावन किया और ये शुक्र ये हुआ कि मुहर्रम जो है वो वहाँ पर ही ऑर्गेनाइज हुआ, तो माशाल्लाह बहुत अच्छा हो गया। आप इन्हीं दिनों में इंशाल्लाह कर रहे हैं जो, क्योंकि हमारे प्रेसिडेंट भी चेंज हुए हैं, जो नए आए हैं सैयद जो है आबद अब्बास काजमी साहब हैं माशाल्लाह सैयद भी हैं, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि जो है ना इसको अब मेंटेन के लिए जो जल्द से जल्द इसका काम शुरू कर दें, ताकि आइंदा आने वाले मुहर्रम में जो है ना उसकी बिल्कुल जो है वो तैयारी हो जाए। तो क्या वहाँ पे रेजिडेंस आलमी दीन हैं वहाँ पे कोई? जी जी, हमारे यहाँ मौजूद हैं वो मौलाना अबरार नकवी साहब, जो कि बेसिकली वाक एंड ट्रैवल पिंडी से हैं, तो वो तकरीबन जब से जाफरिया की बुनियाद रखी है वो जाफरिया के साथ ही हैं, और माशाल्लाह उनकी तरफ से भी बहुत बड़ा हमारे साथ तावर रहा है, क्योंकि बग़ैर किसी जो है वो लालच के उन्होंने भी जाफरिया का जो है बहुत ज़्यादा साथ दिया है हर जगह पे जो है जहाँ उनकी ज़रूरत पड़ी है, और जैसे खतीब भी हैं कि किसी बगैर डिमांड के जो है वो हमारे साथ चल रहे हैं, जो हमसे बन सके कर देते, क्योंकि बेसिकली हम एक प्रोजेक्ट को लेके चल रहे थे, तो इसलिए उनकी जो है वो ज़्यादातर जो है वो हेल्प नहीं कर सके, मगर उन्होंने भी हमारा हर जगह पर साथ दिया। बिल्कुल सही। तो वहाँ पर नमाज बाजुमात का भी है अभी जो है बकायदा तौर पर जो है नमाज बाजुमात नहीं शुरू की गई जी। क्योंकि हम चाह रहे थे पहले जो कानूनी कार्रवाई है ना उसको पूरा किया जाए जी। जो इन दिनों में हमारा जो प्रोसीजर जो है वो हमारा जो कमून है उसमें जारी है चल रहा है, क्योंकि बेसिकली वहाँ पे थोड़ा सा ना ये मस्जिद या जो इबादत गाह ना इससे लोग जो है ना वो इस तरह जैसे यूके में है इस तरह नहीं है, थोड़ी सख्ती समझे ना कानूनी लिहाज से थोड़ी सी सख्ती है यहाँ पे। माशाल्लाह देखा हमने जगह जगह पे इमाम बारगाह हैं, सेंटर हैं, यहाँ तक के गुरुद्वारे भी हैं, तो इसलिए यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर यहाँ वहाँ जब आप किसी भी जगह पे किसी मस्जिद का नाम लेंगे ना तो वो एकदम जो है ना वो चौंक जाएंगे, डर जाएंगे, दिल करे वो सारा जो गांव है वो आपके ख़िलाफ़ जो है ना वो हो जाए कि हमने नहीं बनने देनी। ऐसा हुआ भी है, एक दो अहले सुन्नत की मसाजिद को मतलब को उनकी तरफ से रोका भी गया, तो हम चाह रहे हैं ऐसे जो है ना वो डॉक्यूमेंट्स में जो ऐसी चीज़ें लाएँ जिसकी वजह से उनके पास कोई जवाब ना हो कि हमारे काम में रुकावट बन सके, और जब सेंटर बनेगा इंशाल्लाह तो फिर आस्ता आस्ता उसमें जो हर चीज़ जो है मजालस भी, नमाज जुमा भी, नमाज बाजमात और बच्चों की जो है दीनी तालीमात जो है वो इंशाल्लाह शुरू हो जाएगी। क्योंकि साजिद भाई ये तासव बनाने में मैं समझता हूँ कि उन दहशतगर्द तंजीमों का भी बहुत बड़ा हाथ है कि जिन्होंने दुनिया में इस्लाम के नाम पर जो दहशतगर्दी की, बिल्कुल, जिस वजह से लोग समझते हैं कि ये सब एक ही तरह के हैं, बिल्कुल, हालांकि वो लोग जो है उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, वो एक किस्म के किराए के
वो हैं मुलाजम जो उनको पैसे देते हैं जिस काम के लिए, बिल्कुल वो काम वो उनसे कराते हैं। बिल्कुल तो ये है कि यहाँ पे यूके में तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मैनचेस्टर में तकरीबन 70 से ज़्यादा मस्जिदें जो हैं माशाल्लाह हमारे मैनचेस्टर में हैं, जी माशाल्लाह और हमारे जो जाफरिया मकतब से जो हैं अफराद हैं वो 100 से ज़्यादा सेंटर जो हैं हमारे यूके में इस वक्त माशाल्लाह हैं, माशाल्लाह और बहुत अच्छा यहाँ पे यही चीज़ है ना। जी। बिल्कुल देखें यहाँ पे, ये मैं पहले कहा कि यहाँ पे कोई मसला नहीं है। अब जैसा कि हमने अपने इलाके में जो है, क्योंकि रोज़े असूर का जो लूस है जो वो मिलान में जो बरामद होता है, तो हमने भी चाहा कि एक जुलूस ऑर्गेनाइज़ करें। तो हमने अरबईन के हवाले से जो चेले में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मौके पर जो है वह जुलूस का जो है वह इहतमाम किया। तो ये इस साल जो 2019 में अक्टूबर में था जुलूस, ये तीसरा सालाना जुलूस था। तो जब हमने 2017 में पहला जुलूस जो है वो वहाँ पर निकाला, तो क्योंकि हमारे बेस के कपड़े भी काले होते हैं, अलम भी जो है हाँ वो तुम वो सारे सुने काले, थे, ये और वही जितने भी जो है बैनर्स हैं वो काले। जी तो वो एक दफ़ा जो ना उस शहर में ना ऐसे था जैसे खौफ हरास फैल गया था कि ये क्या हो गया है। मगर वो थोड़े लोग मुतमिन थे कि पुलिस साथ है, दिगर जो हैं उनकी जो पुलिस हैं वो साथ हैं कम जो, इसलिए शायद। मगर जब हमने वो सोशल मीडिया के उनके पेज देखे, वो जो मीडिया उनके कवर कर रही थी उन पे देखा, तो वो लोग अजीबो गरीब जो सवालात थे उनके ना वो सोशल मीडिया पे वो कर रहे थे। मगर हमने भी उनके फिर जवाब दिए, फिर हमने उनका रिटर्न जो है जवाब उन्हीं के न्यूज़ को जो है ना एक ऐसे हमने लिख कर जो है ना वो भेजा, ताकि वो शाया करे कि लोगों के दिलों में बिल्कुल जो खौफ हरास है ये दूर हो। तो हमने वो पूरी जो है ना वो थोड़ी जितना हो सका हमने वो करबला का वाक़े को उसमें शाया करवाया, और जो है ना मगर जब दूसरी दफ़ा हुआ तो उससे काम थे। अब जो ऐसा ऐसा जो है ना वो तीसरी दफ़ा था जुलूस, तो फिर अब लोगों को पता चल गया कि ये एक इनका जो है मजहबी त्यौहार है, तो इसलिए ये काले कपड़े पहनते हैं, काले अलम रख पकड़ते हैं, तो इसलिए खौफ नहीं है। मगर जब आप पहली दफ़ा करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा लोग जो है खौफ और आस का शिकार हो जाते हैं, पता नहीं क्या है वो। सिर्फ वजह ये जो आपने पहले बयान की है कि जो जिन लोगों ने इस्लाम के नाम पर जो है दहशत ये गर्दी की है। दहशतगर्दी की या इस्लाम के नाम को बदनाम किया, ये उन्हीं की वजह से जो है ये चीज़ों का सामना करना पड़ता है। बिल्कुल सही। तो इस वक्त ये है कि आपकी इजाज़त से, सलाम जी बिस्मिल्लाह। अलैकुम। जी वालेकुम सलाम हाँ वरहमतुल्लाहि जी, वबरकातुहु। कौन, मेरे भाई सर कहाँ से तो बोलते आपकी हैं? खिदमत में भी सलाम है और हमारे साथी साहब की भी खिदमत में सलाम है। वालेकुम सलाम जी। अच्छा मेरा सवाल, जैसा बड़ा अच्छा प्रोग्राम आप कर रहे हैं साथी भाई, ये बताइए कि आपका ताल्लुक यूरोप से है, तो वहां पर जो हम हमारे मोमिनीन और पाकिस्तानी जो रह रहे हैं उनका ब्रेक्सिट के मतबाद जो आने वाली मुश्किलात हैं या उसका फायदा देख रहे हैं वो, या फिर जो यहाँ यूके में काम कर रहे हैं वो, क्या आपको ऐसा लगता है कि वो वापस आ जाएंगे या ठीक फिर वहां से लोग यहाँ मजीद आएंगे? कुछ ठीक वहाँ यूरोप में रहने वाले पाकिस्तानी ठीक ब्रेग्जिट को कैसे देख रहे हैं? जी, इंशाल्लाह जनाब अभी बात करते हैं इस मौजूद में। हाँ, ये एक बहुत अहम इस वक्त जो इशू है यहाँ पे, ये ब्रेग्जिट का, तो क्योंकि पहले तो काफ़ी तादाद में वहाँ से अफराद आए यहाँ, जी। और अब जो है उसमें कुछ मसला नज़र आता है, तो आप इस पे क्या, आपकी ज़ाती राय है? जी देखिए, मैं कल आज सुबह में बात हो रही थी किबला साहब से भी। बेसिकली जो लोग आए हुए हैं यहाँ पर, जब आरडी तो वो वहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी जॉबों पर थे, जॉब कर रहे थे, मगर उनके आने का मकसद यही था कि वही जिस चीज़ के लिए हम घर से निकले हैं, वो बेसिकली वो शुरू से वही बात आ गई कि अपने अच्छे मुस्तकबल के लिए, अपने बच्चों के अच्छे मुस्तकबल के लिए। तो जब अभी यूरोप में लोगों को पासपोर्ट मिलने शुरू हुए, तो जब उन्होंने यहाँ पर देखा कि यूके में जो है बहुत अच्छी जो है सहूलियात हैं फैमिलीज़ को, बच्चों के लिए, सब के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट जो है वो ये मुहैया करते हैं, तो कुछ ये भी वजह से लोगों ने फिर वहाँ से जो है आना शुरू किया। और दूसरी वजह से यूरोप के, ख़ासकर हम इटली में रहते हैं, क्योंकि इटली में जो है वो काफ़ी सारे क्राइसिस आए जिसकी वजह से लोगों को वहाँ से जो है वो आना पड़ा यूके में।
मगर जो लोग वहाँ पर ऑलरेडी माशाल्लाह अच्छे जॉब्स पर हैं, बिजनेस कर रहे हैं, और या जिनके पास अभी नेशनलिटी नहीं है, तो वो वहाँ पर रह रहे हैं, माशाल्लाह उनका अच्छा सिलसिला जो वो जा रहा है, वो सब कुछ ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, बेहतरीन सिलसिले जो है वो चल रहे हैं। तो अभी शायद के यूरोप से जो लोग आते थे कम हो जाएं, क्योंकि ये अभी जो पिछले दिनों यहाँ पे कानून भी इन्होंने पास किया यूरोप से अलहदगी का, उसकी भी वजह बन सकती है कि ताकि मज़ीद लोग ना आए, ताकि जो है जो सहूलियात हैं जो पहले ये अपने लोगों को दे रहे हैं वो, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता वो सब में तकसीम हो रही हैं, तो शायद के लोग मेरी नज़र में हैं वो अब ज़्यादा लोग योगा की तरफ ना रुझान करें, अगर ऐसे कानून जो इन्होंने अलहदगी का भी ऐलान किया कर दिया है, तो मेरे ख्याल में फिर उनको फ़ायदा कोई नहीं होगा यहाँ पर आने का कि वो यूरोप को छोड़कर यहाँ पर आएँ जो है ना। मैंने कुछ दोस्त वहाँ से आए थे आपके वहीं से यूरोप से, तो मैंने उनसे पूछा यही सवाल, तो उन्होंने कहा कि अगर आप सहूलियात और बाकी चीज़ें देखें तो वो हमें वहाँ ज़्यादा बेहतर नज़र आती हैं, जिसमें मेडिकल की है, सफाई की है, मकान ज़्यादा अच्छे वहाँ खुले से और इस तरह से। लेकिन वो कहते हैं यहाँ पे हमें ये है कि बच्चों का जो हमारा फ्यूचर है, एक तो ये है कि अपना माहौल है यहाँ पे, बिल्कुल तकरीबन हर बड़े शहर में हमारा सेंटर जो है छोटे शहरों में भी मौजूद है, जिसमें ये है कि नमाज जुमा भी, उसके अलावा 5 वक्त की नमाज, और उसके अलावा जो है वो बच्चों को शाम जी को जी बिल्कुल देखिए जी, इस चीज़ की जो है ना वो उन मुल्कों में काफ़ी कमी है, जैसे इटली है, अब हमारा एक सेंटर है और हम से तकरीबन 150 किलोमीटर दूर जो है ब्रेशिया शहर है, जहाँ से हमारे सजाद बुखारी साहब भी आते हैं, यहाँ पर वो डायरेक्टर भी रह चुके हैं दैट टीवी के, तो और वहाँ पर हमारा एक सेंटर है, और वहाँ से तकरीबन हमारे फासले से जो है ना एक दूसरा है वो 250 किलोमीटर पर है, उससे आगे फिर जो है तकरीबन 150 किलोमीटर लगा लें कारपी शहर है, वहाँ पर जो हमारे दो सेंटर हैं। तो ये तो बहुत ज़्यादा जो है ना हमें ये कमी महसूस होती है, बेसिकली ये चीज़ यहाँ पर जो है इसका भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया जा सकता है, और ख़ासकर बच्चों की तालीम, क्योंकि बच्चों की तालीम जो है वो यहाँ पर तो है ही बेहतर, क्योंकि ये तो इंग्लिश में है, और ये तो आपको पता है हमारे मुल्कों में, हमारे मुल्कों में भी एक मिसाल होती है कि ये वलायत से पढ़ के आया है, तो इसकी तो वैसे भी तालीम जो है वो बेहतर है, तो इसलिए बहुत सारे लोगों ने जो है अपने बच्चों के मुस्तकबल के लिए जो है वो यूके का रुझान किया, और ताकि जो है वो अच्छी जो उनकी परवरिश कर सकें। और वैसे भी यूरोप के कुछ ममालक हैं, मगर कुछ में जो है बिल्कुल ऐसा है कि अगर आपके पास एक काम की क्राइसिस है ना, तो आपको इतनी सहूलियात नहीं मिलेंगी, तो आप बच्चों के साथ जो है वो फिर गुजारा करना आपका मुश्किल हो जाएगा। और यहाँ पर ये भी सुनने का है कि आपको कोई मसला नहीं है, बंदा काम नहीं भी कर रहा, तो बच्चों की इतने बेनिफिट मिल रहे हैं कि वो जो है ना उसका गुजारा हो जाता है, तो इसलिए लिहाज से भी ये बहुत बेहतर है। भी है साजिद भाई कि यहाँ से आप जब चाहें पाकिस्तान, क्योंकि तकरीबन रोज़ाना फ्लाइटें जो हैं दो दो तीन तीन मैनचेस्टर से भी, लंदन से भी, बर्मिंगम से भी, और खुदा ना खासा कोई एमरजेंसी भी हो जाए तो आप टाइम पे जो है ना आप पहुंच सकते हैं। उन मुल्कों में ये है कि ये सहूलत भी नहीं, वो तकरीबन है हमारे भी, वो इटली से भी अभी तकरीबन हर रोज़ जो एक दो फ्लाइट जा रही है ना, वो भी कोई मसला नहीं है, क्योंकि अब टाइम तकरीबन आखिरी मराहिल में है, तो आप कोई अपना कोई पैगाम कोई दोस्तों को कोई कहना चाहेंगे ताकि फिर हम जी नहीं देखें ये जो आज मैं इस जगह पर मौजूद हूँ, आपका शुक्रिया, अदा टीवी की पूरी टीम का शुक्रिया, ये बेसिकली हमारे माँ बाप की दुआएं हैं, और बहन भाइयों का जो साथ है और घर वालों का जो तावन है वो है, क्योंकि कोई भी चीज़ अब आप उस वक्त तक कामयाब नहीं होते जब तक आपके पीछे जो है ना वो किसी का हाथ ना हो, तो माँ बाप की दुआओं के साथ साथ जो हमने ये जो जाफरिया के भी 5 साल खिदमत की, इसमें हमारे जो है वो घर वालों का भी, अहलिया का भी बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि उन्होंने हमें सपोर्ट किया इस तमाम तर क्योंकि जो है ऑर्गेनाइज करने में, तो हम पैगाम बेसिकली यही देना चाहूँगा कि हम
हर किसी को चाहिए कि जो है आपस में जो है प्यार मोहब्बत से रहें, जो भी अपने अजीज़ों रिश्तेदारों में जो है वो दूरी ना रखें, क्योंकि आपके कारोबार, आपके घर और जो है खास अपने वालदैन की जो है एहतराम करें, इज्जत करें। आपके कारोबार या जो भी कोई काम है उसमें इसी की वजह से खैर बरकत होगी, क्योंकि आप अपना और अपने जो है आस पास अपने अजीज़ हैं, अपने हमसाए हैं, उनका ख्याल रखते हैं। बहुत तो ये हमें शुक्रिया। करना चाहिए, किसी से जो है वो दूरी नहीं रखें, और मोहब्बत अहले बैत जो है वो अपने दिल में रखें। जो हम पर फ़र्ज़ की गई है चीज़ें उसको ना छोड़ें, ताकि जो है हमें जो आखरत का भी सामान जो है साथ साथ हमारा इस दुनिया में इकट्ठा होता रहे। बहुत शुक्रिया भाई बहुत साजिद हुसैन अवान साहब कि आप तशरीफ़ आए इस प्रोग्राम के लिए। तो नाज़रीन, अगले प्रोग्राम तक कैसर बुखारी आपसे इजाज़त चाहता है। खुदा हाफ़िज़।